ये देखिए इसका साउंड आ रहा है। इसको खोलने के लिए इसका कवर यहाँ से खोल लिया था हमने, ये नीचे पड़ा है ये वाला। तो ये यहाँ पे इसका स्प्रिंग होता है ये वाला, इसको खोलेंगे और बाहर निकालेंगे इसको। इसका बंद करेंगे पहले इसको, ये इसका ग्रिप लगा यहाँ पे, इसको खोल के फिर इसको बाहर निकालेंगे। ये देखिए ये इसमें यहाँ से लीक होके जो जूस वगैरह है, पानी वगैरह है, सब इसमें गया और इसकी वजह से ये साउंड कर रहा है। यहाँ से ये देखिए ये सब ये दूध जूस वगैरह जो इसमें बनाते हैं वो लीक होके सब इसके अंदर चला गया है। और इसको खोल के सफाई करेंगे।
मुझे भी कोई साउंड वगैरह नहीं आ रहा, बिल्कुल फिट चल रहा है माशाल्लाह।